गणपत बजाना काय को बंद किया? ओ माय गॉड, गुरुजी नमस्कार। अरे क्या बदतमीजी है यू? राम राम जी। राम राम तो ठीक है, यू आ कैसे रहे हो तुम? मैडम जी मोटरसाइकिल पे। और जा कहाँ रहे हो? प्रार्थना करने। प्रार्थना होगी खत्म, क्लास में चलो चुप। तुम भी चलिएगा मैडम जी मोटरसाइकिल पे। मुझे भी ले चलो अपने साथ। सर जी चलो चलो अपनी क्लास में चलो।